वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग्स। तो गाइस बात ऐसी है कि जो मेरी साइकिल थी HRX की, तो इसके जो आगे के डिस्क ब्रेक हैं उसको जब लगाते हैं तो उसमें से आवाज़ आ रही है। तो मतलब प्रॉपरली डिस्क ब्रेक काम नहीं करते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ। ब्रेक मारो तो ब्रेक में से आवाज़ आएगी। देखो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो गाइस, ऐसे आवाज़ आती है, प्रॉपर ब्रेक लगती भी नहीं है। तो मतलब इसमें ऑयल चला गया है। तो इसको हम करेंगे, मतलब ये कैसे सही होएगी। तो मैं इसी आज के ब्लॉग में यही दिखाना चाहूँगा। मतलब ग्रीस हो गया कुछ भी, मतलब आप सोचोगे कि हाँ भी स्मूथ हो जाए, तो ऐसा गलती कभी मत करना कि आप इसमें डाल दो। तो अगर आप इसमें ऑयलिंग करोगे या वायर में ऑयलिंग करोगे तो मतलब कि ये फिर ऐसी साउंड करेगी और आपकी डिस्क ब्रेक काम नहीं। इसको सॉल्व करने के लिए मैं इसमें थोड़ी इसकी जो डिस्क में लेदर होता है और जो उसको थोड़ी क्लीनिंग करनी पड़ेगी। तो वो गाइस मैं इसको खोल के आपको दिखाता हूँ। तो कैसे इसको मतलब खोलना पड़ेगा। तो गाइस आपको दिख रहा होगा जो ये नट है, इसी को हम खोलेंगे। जो ये दो नट दिख रहे हैं आपको, इसको हम ओपन नहीं करेंगे, इसको यहीं लगाएंगे। तो जो ये पीछे का नट है इसको खोलेंगे और एक इस वाले नट को। तो ये आपका जो पूरा डिस्क ब्रेक का पोर्शन है ये बाहर आ जाएगा निकल के। दिखाते हैं फिर आपको कैसे इसकी क्लीनिंग करनी है। तो जो फ्रंट के डिस्क ब्रेक है इसके भी, और ये बैक साइड के डिस्क ब्रेक है इसके भी। तो हम इन दोनों ब्रेकों की मतलब क्लीनिंग करेंगे। तो अभी प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहे हैं, देखते हैं क्या। तो गैस इसके नट खोलने के लिए हमें ये 5 mm की जो एलन की है इसका यूज़ करेंगे। तो मेरे पास एलन की पहले से ही मतलब बॉक्स पड़ा है, इसमें 5 mm की एलन की लिए। तो जो जिससे कि हम इन नटों को ओपन करेंगे। तो इन नट को हम खोलेंगे तो ये पोर्शन बाहर आ जाएगा। तो गाइस आपको ये दिखाता हूँ। ये देखो मैंने दोनों नट डिस्क ब्रेक के खोल के साइड में रख दिए। और ये देखो गाइस, इसको ऐसे आपको अलग कर लेना है। और जो ये दो नट है इनको आपको नहीं खोलना है। जैसा आपको दिख रहा है, ये देखो मैंने ये देखो डिस्क ब्रेक का जो इसको अलग कर लिया है और अपनी डिस्क ब्रेक इसमें लगी है। तो हमें इसको क्लीन करना है। इसके अंदर ऑयल चला गया, ये देखो आप देख सकते हो इसके अंदर ऑयल चला गया है। तो जो आपको ये दो पत्तियां दिख रही हैं इनको हमें बाहर निकालना है। तो इसको निकाल के हम इजीली गाइस इसको निकाल सकते हैं, कोई ज़्यादा वो नहीं है। इसके अंदर देखो चुंबक होती है, देखो। तो इसको हम ऐसे बाहर निकाल लेंगे। इसमें ये देखो एक छोटा सा ही होगा, तो आपको छोटी एलन की लेनी है। तो इसके एलन की से गैस इसको आपको थोड़ा लूज कर लेना है। तो जब ये लूज हो जाएगा तभी आपका ये खुलेगा। तो इसको हमें ऐसे खोल के बाहर को ऐसे निकाल लेना है। तो गैस ये देखो इसमें कुछ नहीं होता है, ये एक मैग्नेट का काम करती है। ये देखो गैस ये अलग हो गया हमारा। ये देखो कितना, देखो काला हो गया, कितना ऑयली लगा है। और ये देखो कितना फिसल रहा है, चिकना सा हो रखा है। तो इसको हमें क्लीन करना है। तो इसको आराम से इजीली निकालेंगे। देखो कितना काला हो गया, देखो हाथ गैस मेरे देख सकते हो कितने काले होते हैं। इसमें कितना ये देखो काला काला लगा है। तो ये काफ़ी चिकना है, तो इसको रफ़ करना है हमें। तो इसके लिए हमें इसको क्लीन करना पड़ेगा। तो इसको हम गैस साइड में रख देते हैं नीचे। तो गैस अपना ये बचा है, तो इसको हम पानी या सरफ से बस क्लीन कर देंगे। अगर ऑयल वगैरह जो भी होगा इसमें से हट जाएगा। और अपनी जो डिस्क जो है इसको भी हम आप क्लीन करने गए से या तो सरफ का यूज़ कर सकते हो, या तो कोई सैनिटाइज़र हो या थिनर हो, उससे भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो गाइस मैंने डिस्क ब्रेक ये देखो खोल के मतलब साइड में इसके नट नोट निकाल दिए हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो गाइस, ये जो लेदर है ये देखो साइड में मैंने रख दिए हैं। तो इसको गाइस आपको क्या करना है कि जो ये अंदर से लेदर निकलेगा ये, तो इसको आपको इस तरह का एक पेपर मिलता है जिसमें मतलब ज़्यादा हार्ड नहीं लेना, सॉफ्ट वाला लेना है जिसमें मतलब कम स्क्रैच पड़ते हैं। तो हमें इसको पकड़ के यहाँ से जो चिकनी वाली साइड है इसको इसके ऊपर हमें ऐसे से रगड़ना है। ऐसे रगड़ के इसको अच्छे से क्लीन करना है। तो मैं आपको इसको क्लीन करके दिखाऊंगा ऐसे से अच्छे से। गाइस ये देखो मैंने इनको क्लीन करके देखो बिल्कुल साफ़ कर दिए हैं। पहले देखो ब्लैक थे, अब देखो कैसे शाइनिंग मार रहा है।
तो गैस ऐसे ही आपको इन दोनों को क्लीन कर लेना है। तो मैंने इस पर रिंग मार के ऊपर थोड़ा इनको रगड़ा था जिससे इनकी ऑयलिंग का, तो मैं इनको रख देता हूँ, मतलब थोड़ा सूख जाएगा। देखो ऐसे गैस आपको साफ़ कर लेना है। और जो हमारी ये डिस्क ब्रेक है इसको हम सर्फ से साफ़ करेंगे अच्छे से, ताकि इसके अंदर से जो भी ऑयलिंग होएगी वो ख़त्म हो जाए। ये देख सकते हो आप, मैंने इसको सर्फ से क्लीन कर लिया है और पानी से इसको साफ़ कर दिया है। तो गाइस इसमें आप देख सकते हो, ये देखो बिल्कुल क्लीन हो गया, नया जैसा हो गया। तो अब हमें गाइस क्या करना है, तो इसको जो डिस्क है इसको साफ़ करेंगे। तो जो डिस्क ब्रेक है इसको साफ़ करने के लिए आप सर्फ का यूज़ कर सकते हो, या थिनर या सैनिटाइज़र हो जिससे आप हैंड वॉश करते हैं, सैनिटाइज़र आता है उसका भी यूज़ कर सकते हो। इस पर से जो ऑयलिंग होती है गैस वो हम जो देखो उंगली पे आप देख सकते हो, ये उंगली पे मतलब देखो कैसे ब्लैक कलर के मतलब लग रहा है, ऑयल लग रहा है। तो हमें इसी को क्लीन करना है। तो ये क्लीन हो जाएगा तो जो आपके आवाज़ आती है डिस्क ब्रेक मतलब काम नहीं कर रही है तो वो आपकी प्रॉपरली काम करेगी। तो गैस मैं इसको अभी क्लीन करूँगा। तो आपको क्या करना है कि नॉर्मली अगर कॉटन या पेपर या अखबार कुछ लेते हो, तो मैं यहाँ कपड़ा ले रहा हूँ, तो आप इसको सर्फ में ऐसे आप गीला कर सकते हो। पहले आपको सर्फ से अच्छे से इसको ऐसे से क्लीन करना है, दोनों तरफ से अच्छे से इसको क्लीन करना है। तो क्लीन करने से क्या है, जो सर्फ से क्या है इसमें ऑयल होएगा, डिस्क पे जितना भी वो ऑयल हट जाएगा। तो गैस ऐसे आपको इसको क्लीन करके साफ़ कर लेना है। तो फ्रंट का जो मतलब जैसे भी इसको क्लीन करना है, यही प्रोसेस गैस सेम आप पीछे वाली ब्रेक में भी कर सकते हो। तो मैं आपको अभी फ्रंट का ही दिखा रहा हूँ, तो पीछे का सेम प्रोसेस है। गैस ये देखो फाइनली अपनी डिस्क क्लीन हो गई है। और देखो मैं ब्रेक मार के दिखाता हूँ। अब देखो इसमें जो साउंड आ रहा था, आवाज़ आ रही थी, वो भी नहीं आ रही है। देखो ये देखो गैस, ये देखो इसके ब्रेक काम कर रही है। और देखो मैं चला रहा हूँ, ये देखो टायर वहीं मतलब डिस्क वहीं जाम हो जाती है। देखो अब नहीं, जैसे पहले आवाज़ आ रही थी देखो अब नहीं आएगी। जैसे आपने देख लिया होगा मैंने कैसे मतलब अपने साइकिल के डिस्क ब्रेक के साफ़ करी है। अगर बाई चांस आपकी कभी भी डिस्क ब्रेक में ऑयल चले जाए तो आप ऐसे इसको अगर क्लीन कर सकते हो। तो गैस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो गैस प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से शेयर करना। तो ऐसे इंटरेस्टिंग लोग के लिए गैस चैनल के साथ जुड़े रहे। ओके बाय, जय हिंद।